अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करते हैं सब बेखैर आफियत से होंगे। मैं आपका दोस्त शाहनवाज़ आज एक और नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। आज एक दफ़ा फिर सनम भाई के जानवरों के पास है। माशाल्लाह काफ़ी बड़ा रेवड़ है। वीडियो तफसील से बनाएंगे। वीडियो शुरू करने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि हमारा यूट्यूब का चैनल वाजिद अली गॉड फार्म ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही बने बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचे। हमारा फेसबुक का पेज वाजिद अली गॉड फार्म है, उसे भी फॉलो करें। ग्रुप भी बनाया है वाजिद अली गॉड फार्म के नाम से, और बकरी फार्म साहिवाल के नाम से एक ग्रुप बनाया है, उसे भी ज्वाइन करें। अच्छे खूबसूरत जानवरों की इंशाल्लाह आपको वीडियो मिलती रहेगी। तो वीडियो तफसील से बनाएंगे इंशाल्लाह, एक एक का रेट लेंगे, पूरी लाट का भी रेट लेंगे। तो चलिए रेट जानने की कोशिश करते हैं जी सनम भाई से, और एक एक बकरी का रेट लेते हैं और पूरी लाट का भी इंशाल्लाह लास्ट में रेट लेंगे। सलाम अलैकुम सनम भाई, की हाल चाल ने? किन्ने के जानवर ने अज अपने को? 8-9 ने। चलो ठीक है, जेड़ा ना एक एक करके दिखाओ, पूरी लाट का भी रेट दसना जे। ते अपना नंबर दसो पहले। 0316 3918 135 है जी। बाकी कॉल नंबर व्हाट्सअप दोनों है ना, तो 0316 3918 135 ठीक हो गया जी। बाकी 0336 98 101 मेरा नंबर भी अब नोट कर लें जी। सनम भाई नंबर 1 पर एदा की सीन है? ये किन्नी उम्र दे ने? महीने डेढ़ दे। ते बकरी थले दुध किन्ना है? बकरी दे थले है 3 लीटर। क्रॉस ही होगी दोबारा क्रॉस भी होगी? किन्ने दिना दी? क्रॉस होए 10 दिन। अच्छा जी, 10 दिन हो गए ने क्रॉस होए नु। बकरी मुंह किस तरह है? 8 दान। सुआ किनवे? दूसरा। ते एदा जोला उतार के दिखा सकते? रेट की कर दे जी एदा? रेट तो इंदा करदा 1,15,000। 1,15,000। प्यार मोहब्बत किन्नी करोगे? पूरे लाख दी और गुंजाइश करोगे? थोड़ी बहुत प्यार मोहब्बत। अच्छा, ये ब्लैक वाला जी नर है, ठीक है जी, ये चेक कर लें। और ये वाली जो है लाल चीने में, ये है जी मादी, ठीक है। बकरी की हाइट लेंथ आप चेक कर सकते हैं, ज़बरदस्त चीज़ है जी। बाकी इसका आपको ये लेवा भी चेक करवाते हैं। ये चेक करें जी, कितना दूध बताया? 3 लीटर गारंटी शुदा है? 3 ना हुआ तो वापस। अच्छा, दूसरी साइड दिखाएं, इसका पीछे वाला, पीछे से दिखाएं। ये अच्छा जी, सही है, 3 लीटर गारंटी शुदा है। अच्छा, 1 लाख की दे रहा है, मजीद गुंजाइश हो जाएगी? प्यार मोहब्बत। चलें जी ठीक है, छोड़ दे इसको। अगला जानवर ले आए, ये चेक करेंगे। हाँ जी सनम भाई, नंबर 2 तो एक मादी वाली। ये कितनी उम्र दी होगी? महीने डेढ़ दी होगी। ते बकरी मुंह किस तरह? 8 दान दे। सुआ किनवे? दूसरा। दूध किन्ने बकरी को? बकरी थले है 2.5 लीटर। झोला उतार के दिखा। अच्छा, 2 लीटर है, गारंटी शुदा है? 2.5 लीटर है, गारंटी शुदा है। मुल की करना है बकरी का? 95,000। प्यार मोहब्बत किन्नी? 90,000 दी। होर गुंजाइश प्यार मोहब्बत हो जाएगी? छोड़ दे, छोड़ दे। अगला जानवर ले, ये चेक करें जी माशाल्लाह। हाँ जी सनम भाई, ये हूँ गबना ने? गारंटी शुदा ने। अच्छा, किनवा सुआ है? दूसरा सुआ सुइयां, तीसरा। हाइट लेंथ इन्हां दी किन्नी है तकरीबन? इस बकरी दे है 40 दे, 39-40 ते एदी किन्नी काली दी? इंदी है 38 है। 38 है। हां 38 हो जाए। ठीक हो गया। अच्छा, काले वाली जेडी ये मुंह किस तरह? एदा वे 8 दांत दे। सुआ किनवा सुना इन्हां ने? जेडी है तीसरा सुआ सुना, इस दूसरा। इन्हें दूसरा। अच्छा, ये लाल डब्बी दा की रेट करना है? लाल डब्बी दा 1,20,000। 1,20,000 ते प्यार मोहब्बत किन्नी करेगा? 1,10,000। 1,10,000 और गुंजाइश करेगा? थोड़ी बहुत कार दूसरी साइड करके नु छोड़ दे। ये जी लाल चेक करें जी, ठीक है, छोड़ दे। ये चेक करें जी माशाल्लाह, ठीक हो गया जी। अच्छा जी, ये ब्लैक वाली, ये किन्ने दिनों की गब्बन है? 3 महीनों की। ਇਹਦਾ ਕੀ ਮੁੱਲ ਕਰਨਾ ਹੈ? ਇਹਦਾ 1,30,000। प्यार मोहब्बत करते 1,10,000। दूसरी साइड करके छोड़ इन्हू। नंबर अपना दस दे लास्ट है ना, इन छड़ के 0316 3918 135 छोड़ दे इन्हू। अगले जानवर लेके ये जी चेक कर ले जी माशाल्लाह, ज़बरदस्त हाइट लेंथ में बड़ी बकरियाँ हैं जी, खूबसूरत चीज़ें हैं। हाँ जी सनम भाई, ये भी गबना ने बकरियां तो माशाल्लाह आज बड़ियां वड्डियां लेके आए जी सनम भाई। सारे भाइयों ने वड्डियां बकरियां लाया, काद बहुत तालियां। ठीक हो गया। काद तालियां ही लाया। लाल चीनी वाली किन्ने महीने दी गब्बन है? ये तैयार है। किन्ने दिन लेंदी? इसका लाया 20 to 25 दिन। मुंह की है? मुंह 6 दांत। सुआ किनवे? दूसरा बार। रेट की करेंगे इहदा? रेट इंदा 1,10,000। प्यार मोहब्बत किन्नी करें? लाख दी। होर गुंजाइश? थोड़ी बहुत कर दे। इधर मुंह करके छड़ दे।
ये जी चेक करें माशाल्लाह जी, ज़बरदस्त हाइट लेंथ में। ये हाइट कितनी होनी तकरीबन? 37 36 38 मेरे ख्याल ना लगेगी। 37 38 अच्छा अंदाज़ा है। 37 38 है मेरे अंदाजे में। ठीक है जी, ये चेक कर लेंगे। अच्छा ए माशाल्लाह ज़बरदस्त है, भी सेहतमंद है माशाल्लाह। बढ़ ये किन्ने दिनों की गब्बन है? 2.5 के महीने का नफरम है या खाली का करना है? ये मुँह किस तरह? 6 दांत होगी। ते सुआ हुन दूसरा सुएगी या तीसरा? ते की मोल करेगा? 1,40,000। प्यार मोहब्बत करते एक भी रेट ज्यादा नहीं करता पे यार? ज्यादा नहीं चीज है तो वेट आपका एक दूजी तो बात। अच्छा प्यार मोहब्बत कितनी करेंगे इहदे च? प्यार मोहब्बत करते एक 10 दी दूसरी साइड करके इन्हू दिखा चला के। ये जी चेक करें माशाल्लाह जी, ज़बरदस्त है जी माशाल्लाह, सेहतमंद है काफ़ी। ज़बरदस्त हो गया। हाँ जी भाई सनम, हाँ जी इन्हां दा की सीन है? बिल्कुल तैयार है। किन्ने किन्ने दिनां दी लैंदियां ने? ए लाल वाली किन्ने दिन लेगी? लाल वाली लाजस 15 दिन ते ए लाजस 20 तो 25 दिन। ए मुंह किस तरह लाल वाली? 8 दिन। सुआ किनवा दुआ ते मोल की करना है लाल दा? लाल दा लाख रुपए। प्यार मोहब्बत कितनी करेंगे? 85,000 और गुंजाइश करेंगे? थोड़ी बहुत कर छोड़ दे जान दे। ये चेक करें जी माशाल्लाह, ठीक हो गया जी। ब्लैक वाली दा एदा की मोल करना? लाल ब्लैक डब्बी दा? इना 90,000। प्यार मोहब्बत कितनी करें? 85 दूसरी साइड दिखाई है दी, और गुंजाइश करेगा? 80 दी रेट। नंबर 10 0316 39 18 135। छोड़ इनू भी, छोड़ दे माशाल्लाह। ये चेक करेंगे। हाँ जी सनम भाई, हाँ जी ये पिछलियां दी लाट चो नहीं बचियां? 2 पिछलियां बच्चियां 3 बचियां ने? 4 बचियां, बाकी सारियां सेल हो गई। अच्छा इन्हां दा की है? लाल वाली दा की मुल करना है? लाल वाली दा 65,000। प्यार मोहब्बत 60,000 दी। ये मुंह किस तरह? 8 दांत। सुआ किनवे दा? दुआ किन्ने दिन लेगी? इसके लाया 15 से 20 दिन। छोड़ दे इधरली साइड करके। ये चेक करें दूसरी साइड है इसकी। अच्छा एदा की सीन है? ये 4 दांत मुंह पहला बार किन्ने दिन लेगी? एक महीना लागे। रेट की करेगा? इधर 60,000। प्यार मोहब्बत 55,000। और गुंजाइश हो जाएगी? थोड़ी बहुत हो जाएगी। छोड़ दे जान दे। ये चेक करें जी माशाल्लाह। अच्छा 2 ए वाली रह गई ने, 2 पहलियां दिखाई नहीं और रह गई सी, 2 ए रह गई। अच्छा जी है राजनपुरी है, हां जी ये किनवा सुआ है? ए दुआ सुआ हुन सोनी है क्रॉस होंदी आ ता वहां दी वीडियो मेरे को, दोवां दी वीडियो। बकरियां चंगियां तो लगी हैं। अजान का वक्फा हो गया था इसलिए जो वीडियो रोक दी थी। अच्छा आप भी बताएं हां जी कि इन्हां दी क्रॉस होई ओदी वीडियो है ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ? अच्छा केड़े बकरियां कोल क्रॉस होई हैं? ए लाल डब्बे क्रॉस होई है। अच्छा ए शेरे तो होई है। ए शेरे तो किन्ने दिनां दी ने? ए किरा है महीने डेढ़ दिन। सौदा खाली दा करांगे? हां सौदा खाली दा कर। ए वाली एदा की रेट करेगा? राजनपुरी दा 70,000। प्यार मोहब्बत 65,000 और गुंजाइश करेगा? कार से थोड़ी बहुत। एदा की करेगा ब्लैक डब्बी वाली दा? इदा 60,000। प्यार मोहब्बत 55,000। ठीक है। ये सारियां इकट्ठियां कर इन्हू छड़, सारियां इकट्ठियां करके सारियां दा रेट मैनू 10 लाट पूरी दा। क्योंकि किन्ने टोटल जानवर ने? 12 ने। इन्हां च 3 बच्चे भी ने? 12 ते 3 15 हो गए ने जानवर टोटल। 15 नग ने। अच्छा 15 नगां दा रेट 10 पुट्ठे दे हिसाब नाल? पता है कि वेच तो मेरी बकरी लाख खाली भी है। हाँ बिल्कुल माशाल्लाह अच्छी बकरियां, वड्डियां बकरियां ही ने। अच्छा जी ए विच बकरियां भी हैगियां ने? लाख खाली बकरियां वड्डियां ना, चीनी दर निके मार है। सही है। हां वे लाख खाली ता भरे तो करने ए पुट्ठे दे हिसाब नाल तू कर लाख खाली है जेड़ी भी रेट करने जेड़े अगले भाईयां दी समाज चाल। हां 10 पुट्ठे दे हिसाब नाल की करेगा? 75,000 नु करेगा पूरी लाट? 12 75,000 पुट्ठे नु। 75,000 ते प्यार मोहब्बत कितनी करेगा? प्यार मोहब्बत करते ना 70,000 दे सरकार को मेरी है। 70,000 नु कार्गो तेरी। नंबर 10 दे। 0316 39 18 135। ये जी ये अपना सनम भाई की आपको बकरियां दिखाई हैं माशाल्लाह। बकरियां इनमें बड़ी भी हैं। ठीक है, हाइट लेंथ वाली, बड़े कबाड़े वाली हैं। 70,000 पुट्ठे के हिसाब से बता दिया जी इन्होंने। 12 बकरियों की लाट। ठीक है, इनमें 3 बच्चे, 15 टोटल जानवर है। ठीक हो गया जी, ठीक हो गया, अच्छा हो गया जी।
ठीक होगा। आज अभी मज़ीद गुंजाइश आप करेंगे कि इसमें नहीं है फाइनल? 70 में कार्गो आपकी ठीक हो। उन्होंने तो रेट में दसिया है एक दा। इसी के साथ शाहनवाज को दीजिए इजाज़त। इंशाल्लाह जी नेक्स्ट वीडियो में हाज़िर होंगे। अल्लाह हाफिज़।